Students, as we have started the chapter GIMP in our last class, so today I will tell you how you can install the GIMP software on your computer system or laptop. Okay, am I able to am I clear to you all? Yes, sir. Yes. Okay. Now I'm presenting my screen so that you can see how you can install GIMP software from internet on your computer system or laptop directly. Are you able to see my desktop screen? Yes, sir. Okay. So first of all, you have to go on Google and type there GIMP download and then press enter. Okay. Then several links will be on your screen. Then what you have to do, you have to go to the first link. That is www.gimp.org downloads. Just click on this link and then this home page of GIMP software will be on your screen. You have to select the option download GIMP 2.1020 directly. Don't go for the first option, that is via BitTorrent. Okay, you have to choose second option, that is download GIMP directly. Okay, just click on it and then on the below of your screen there will be two options, keep and discard. You have to click on keep. As you can see, the downloading has started for GIMP. Can you see on my screen? Yes, sir. The download has started and the memory size for this software is approximately 214 MB. So it depends on the your connection speed, that how faster you will you be able to get this software via internet. Samajh mein aa rahi meri baat sabko? We will wait for a while and let this software be installed. It will take hardly 5 to 6 minutes time. Let it be downloaded and now we shall be moving towards our book. Are you able to see the desktop screen of my Windows? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Let's move on to the chapter number 4, that is GIMP, page number 44. And here it is. I think in the last class I discussed about the general introduction of GIMP. Anyone can explain me what is GIMP in your own words? You have to explain what is GIMP, it's a full form, and why do we use GIMP software? Anyone? You can speak in Hindi. Yes. To make evaluation program. Your voice is not clear. Anyone else? Anyone else would like to answer? What is GIMP? Okay, I will tell you once again. Look onto the page number 44, the introduction part, and then the first paragraph.
Image editing generally consists of making smaller changes in the image that do not change the composition of the original image. It includes resizing, adjusting brightness, contrast, changing color and adding filters to the picture. ठीक है, लास्ट क्लास में मैंने क्या बताया था आपको कि GIMP एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो इमेज एडिटिंग की फैसिलिटी आपको प्रोवाइड करता है. ठीक है, इमेज एडिटिंग का क्या मतलब होता है? इमेज एडिटिंग का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि आप इमेज को चेंज करना चाहते हो. ठीक है, इमेज एडिटिंग का मतलब होता है आप इमेज में मैनिपुलेशंस या चेंजेस करना चाहते हो. ठीक है, और वो चेंजेस किस तरह के होंगे? उसकी साइज में चेंज हो सकता है, उसकी ब्राइटनेस में चेंज हो सकता है, कॉन्ट्रास्ट में चेंज हो सकता है, इफेक्ट ऑफ कलर्स में चेंज हो सकता है, एंड एट द लास्ट एडिंग फिल्टर्स. ठीक है, फिल्टर्स वाला पोर्शन हम डिटेल में अभी चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा. नेक्स्ट पैराग्राफ देखो. इमेज मैनिपुलेशन इज एन आर्ट ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग एन इमेज. इट इन्वॉल्व्स मेकिंग चेंजेस टू द अपीयरेंस ऑफ एन इमेज टू बी यूज्ड इन मैगजीन्स, एडवर्टाइजमेंट बुक्स एक्सेट्रा. इट ऑल्सो इन्वॉल्व्स मैनिपुलेशन लाइक रिमूविंग रेड आई स्कैर्स. We can also use the background of one image and combine it with some other objects from another image. ठीक है, यहाँ पर आपके कुछ examples दिए हुए हैं editing के. ठीक है, editing में generally हम करते क्या हैं? Image की transformation करते हैं. और image के transformation का मतलब क्या है? ठीक है, removing red eye and scars. Suppose कि हम किसी person की picture की अगर बात कर रहे हैं. Just a second, students. Okay. अगर हम किसी पर्सन के पिक्चर की बात कर रहे हैं, तो आपने ये फील किया होगा कि अक्सर जब मोबाइल फोन या डिजिटल कैमरा से हम उसकी पिक्चर को क्लिक करते हैं, तो क्या होता है कि आईज में एक रेड शेड आ जाता है. ठीक है, हाउ मेनी ऑफ यू हैव फील्ड दैट? आप लोगों में से कितने लोगों ने ऐसा फील किया है? ओके, ठीक है, तो इसको डिजिटल फॉर्म में हम रेड आई कहते हैं. ठीक है, तो ये जो रेड आई आ जाती है उसको हम GIMP का यूज करके या किसी भी और इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर का यूज करके रिमूव कर सकते हैं. ठीक है, नेक्स्ट थिंग इज स्कार्स. स्कार्स क्या होते हैं? आपके इमेज में डिस्टॉर्शंस होते हैं. ठीक है, कभी कभी इमेज में कुछ गलतियां हो जाती हैं या डिस्टॉर्शन हो जाती है, उसको आप करेक्ट कर सकते हो. ठीक है, ऑल्सो एट द लास्ट लाइन वी कैन ऑल्सो यूज द बैकग्राउंड ऑफ वन इमेज एंड कंबाइन इट विद अनदर. ठीक है, अक्सर हम क्या करते हैं, इमेज का बैकग्राउंड चेंज करने की कोशिश करते हैं. ठीक है, सपोज कि सामने कोई और ऑब्जेक्ट है और उस ऑब्जेक्ट के पीछे जो बैकग्राउंड है वो अच्छा नहीं है, हमें वो बैकग्राउंड को चेंज करना है. उस बैकग्राउंड की जगह पर हमको कोई अच्छा बैकग्राउंड चाहिए. ठीक है, तो इसके लिए हम ऐसे सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं. इतना समझ में आया सबको? आर यू गेटिंग माई पॉइंट स्टूडेंट्स? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Let's move forward. Images are everywhere on computer, such as photos on web page, icons, and even fonts, which are a collection of images of characters. Images are displayed on a screen or any digital device at bitmap. ठीक है, ये bitmap के बारे में भी मैंने last class में आपको बताया था. देखो ये क्या कहना चाह रहा है पैराग्राफ कि इमेजेस हमारे हर जगह होती है. ठीक है, जब भी हम कंप्यूटर एक्सेस करते हैं तो सबसे पहले कंप्यूटर को ऑन करने के बाद क्या आता है? डेस्कटॉप स्क्रीन आता है या नहीं आता है? ठीक है, तो डेस्कटॉप स्क्रीन पर जो वॉलपेपर होता है वो भी एक इमेज होता है. यस और नो? द वॉलपेपर ऑफ योर डेस्कटॉप स्क्रीन इज ऑल्सो एन इमेज. आर यू एग्री विथ इट? Students reply. Yes, sir. All the students must reply what I am asking to you. Okay. तो सिस्टम को चालू करने yes, sir. जो सबसे पहली डेस्कटॉप स्क्रीन ओपन होती है उसमें जो वॉलपेपर लगा होता है वो भी क्या है? वो भी तो एक इमेज ही है. ठीक है, इसके अलावा जो ग्राफिकल सिंबल्स जो आइकॉन्स आपके डेस्कटॉप पर होते हैं, ठीक है, वो भी क्या है? अपने आप में इमेज है. तो इसका मतलब कंप्यूटर पर इमेज हर जगह होती है, कहीं ना कहीं होती ही है. ठीक है, ऑल दीस इमेजेस आर स्टोर्ड इन अ डिजिटल डिवाइस. नॉट विजिबल माय स्क्रीन इज नॉट विजिबल. जस्ट अ सेकेंड, मेरी स्क्रीन नहीं दिखाई दे रही है किसी को?
यस सर दिख रही है, तो दिख रही है सर, नहीं दिख रही मेरे में। रिप्लाई ऑन द चैट बॉक्स, हाउ मेनी ऑफ यू कैन सी माई डेस्कटॉप स्क्रीन ऑन योर मोबाइल डिवाइसेस? रिप्लाई ऑन द चैट बॉक्स, जस्ट रिप्लाई यस सर, सो दैट आई कैन नो वेदर यू आर एबल टू सी माई डेस्कटॉप स्क्रीन और नॉट। यस स्टूडेंट्स, यस मेनी ऑफ यू आर एबल टू सी, इट मीन्स इफ एनी वन ऑफ यू इज नॉट एबल टू सी माई स्क्रीन और माई प्रेजेंटेशन, इट इज ड्यू टू योर नेटवर्क फेलियर और योर वीकनेस ऑफ द नेटवर्क। ट्राई टू बी इन द स्ट्रॉन्ग नेटवर्क एरिया, ओके? लेट्स कंटिन्यू सर, नाउ इट इज विजिबल, लेट्स कंटिन्यू। The last line of the paragraph, this consists of a rectangular arrangement of small squares called pixels, which are arranged in row. ठीक है, pixels के बारे में मैंने last class में आपको क्या बताया था कि pixels are very very small tiny dots. ठीक है, हर इमेज क्या होती है, बहुत छोटे छोटे डॉट्स से मिलकर बनी होती है। ठीक है, अगर आप किसी इमेज को 100% 200% या 500% तक जूम करोगे तब आपको दिखाई देगा। ठीक है, जैसे कि आपके बुक में नेक्स्ट पेज पर एग्जांपल है, पेज नंबर 45 पर आप देखो, जो फर्स्ट पिक्चर है वो एक नॉर्मल इमेज है। ठीक है, उसके बाद जो फिगर 2 दिया हुआ है वो 800% तक इसको मैक्सिमाइज किया गया है, जूम किया गया है, तो आप देख सकते हो इसमें हल्के हल्के छोटे छोटे बॉक्सेस हमको दिखाई दे रहे हैं। और फिगर 3 अगर देखो तो इसको बहुत ज्यादा जूम किया गया है, तो हमको क्लियरली वो सारे बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं। आर यू गेटिंग व्हाट आई एम टेलिंग टू यू? यस सर, यस सर, ओके। देखो इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, पैराग्राफ देखना। इमेजेस आर नॉट लाइक व्हाट वी सी ऑन कंप्यूटर स्क्रीन, व्हेन वी मैग्निफाई एन इमेज वी कैन सी द पिक्सल्स, एवरी इमेज हैज अ रिजोल्यूशन व्हिच इज मेजर्ड इन द नंबर ऑफ पिक्सल्स पर इंच। ठीक है, हर इमेज, देखो इमेज की जो क्वालिटी होती है उसकी मेजरमेंट किससे की जाती है, उसके रिजोल्यूशन से। ठीक है, और रिजोल्यूशन का क्या मतलब होता है कि किसी पार्टिकुलर इमेज के कितने रिजोल्यूशंस हैं, कितने रिजोल्यूशन मतलब कि उसके अंदर कितने ज्यादा पिक्सल्स हैं। हायर द नंबर ऑफ पिक्सल्स इन एन इमेज, हायर विल बी इट्स क्वालिटी। ठीक है, किसी भी इमेज में जितने ज्यादा पिक्सल्स होंगे उसकी क्वालिटी उतनी ही बेटर होगी। ठीक है, higher the resolution more the number of pixels and better is the quality of the image, increasing the resolution also increases the file size। ये आपने फील किया होगा। ठीक है, अगर आप किसी अच्छे फोन से कोई पिक्चर क्लिक करिए, जैसे आईफोन से या कोई महंगे फोन से, अगर आप जिसके कैमरा क्वालिटी बहुत बेहतरीन है, ठीक है, उससे अगर आप पिक्चर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि जो इमेजेस की साइज होती है वो 4 MB टू 5 MB होती है। ठीक है, या इससे भी ज्यादा हो सकती है। लेकिन वही अगर हम किसी लो क्वालिटी के कैमरा से पिक्चर क्लिक करते हैं तो जो मेमोरी साइज होती है पिक्चर्स की वो कम हो जाती है। ठीक है, इट इज ऑलवेज ड्यू टू नंबर ऑफ पिक्सल्स पर इंच, दैट इज द रिजोल्यूशन ऑफ द इमेज। ठीक है, जब हम एक अच्छे फोन से, अच्छे कैमरा वाले फोन से पिक्चर क्लिक करेंगे तो उसमें जो इमेजेस क्लिक होंगी, ठीक है, उसकी रिजोल्यूशन बहुत ज्यादा होगी। रिजोल्यूशन ज्यादा होगी तो नंबर ऑफ पिक्सल्स ज्यादा होंगे, नंबर ऑफ पिक्सल्स ज्यादा होंगे तो क्वालिटी ज्यादा होगी, और क्वालिटी ज्यादा होगी तो ऑब्वियसली फाइल साइज भी ज्यादा होगी। ठीक है, एंड वाइस वर्सा, अगर ये सारी चीजें कम हो जाए तो फाइल साइज भी कम हो जाएगा। इतना समझ में आया सबको? यस सर। ओके, लेट्स मूव फॉरवर्ड। यस सर, ओमकार को ज्वाइन कर लीजिए। शिवनाथ ठाकुर, स्टॉप प्रेजेंटिंग योर स्क्रीन, नो वन विल प्रेजेंट योर स्क्रीन, अदरवाइज यू विल नॉट बी एबल टू सी माय प्रेजेंटेशन। ओके, लेट्स मूव ऑन टू द पेज नंबर 46। आरजीबी मोड फॉर कलर्ड
images, pixels are represented by primary colors, that is red, green and blue in RGB mode. RGB mode के बारे में क्या बताया था मैंने आपको कि RGB mode colors का एक mode होता है. R is for red, G is for green and B is for ब्लू. ठीक है, ये तीन कलर के कॉम्बिनेशन से कई ज्यादा कलर्स इनके मिक्सिंग से बनाए जा सकते हैं. ठीक है, इसके लिए इसको एक कलर मोड का नाम दे दिया गया. ठीक है, ईच पिक्सल इज रिप्रेजेंटेड बाय थ्री वैल्यूज, दैट इज द अमाउंट ऑफ रेड, ग्रीन एंड ब्लू. ठीक है, ये तीन ऐसे कलर्स हैं जिनके मिक्सिंग से मतलब हंड्रेड्स ऑफ कलर्स बनाए जा सकते हैं. ठीक है, इसीलिए इसको एक आरजीबी मोड ही नाम दे दिया गया. ठीक है, इमेजेस कैन बी सेव्ड इन डिफरेंट फॉर्मेट्स. The most common formats are BMP, JPEG, GIF and PNG. Whatever is the format, the image will be displayed as a bitmap on the computer screen. ठीक है, जिस तरह से अलग अलग फाइल्स का एक्सटेंशन होता है, अलग अलग फॉर्मेट होता है, उसी तरह से इमेज फाइल्स का भी अपना अलग अलग फॉर्मेट होता है. ठीक है, जैसे कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर क्या दिए हुए हैं आपके स्क्रीन पे, BIMP, JPEG, GIF and PNG. ठीक है, इसमें सबसे फैमिलियर फॉर्मेट है आपका जेपीईजी. ठीक है, जेपीईजी फॉर्मेट आपको ज्यादातर यूज में दिखाई देगा. ठीक है, डू यू नो, मैं देखो राइट साइड में लिखा भी हुआ है, मोस्ट डिजिटल कैमरास बाय डिफॉल्ट शूट इन जेपीईजी फॉर्मेट. ठीक है, इतना समझ में आया सबको? नाउ द वन एक्टिविटीज ऑन योर पेज, पेज नंबर 46, दैट इज फाइंड आउट डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल फॉर इमेज मैनिपुलेशन आउट ऑफ दिस विच आर ओपन सोर्स. ठीक है, यहाँ पर आपको कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स का नाम लिखना है जो इमेज मैनिपुलेशन के लिए यूज किए जाते हैं. अब एक तो GIMP ही हो गया. ठीक है, ये भी इमेज मैनिपुलेशन के लिए यूज किया जाता है और साथ में ये ओपन सोर्स भी है. ठीक है, इसके अलावा आपने फोटोशॉप का नाम सुना होगा, एडोब फोटोशॉप. हाउ मेनी ऑफ यू हर्ड अबाउट एडोब फोटोशॉप सॉफ्टवेयर? Anyone? किसी ने नहीं सुना है? Adobe Photoshop is a very famous software for image manipulation. ठीक है, images की editing करने के लिए और manipulation करने के लिए. Image manipulation करने के लिए Adobe Photoshop is the मोस्ट यूज सॉफ्टवेयर वर्ल्ड वाइड, सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला सॉफ्टवेयर है. ठीक है, तो आप दोनों के यहाँ पे नाम लिख लेना. ठीक है, एडोब फोटोशॉप एंड GIMP. नाउ ऑन द पेज नंबर 46, द डाउनसाइड पैराग्राफ, GIMP, दैट इज GNU इमेज मैनिपुलेशन प्रोग्राम, इज अ फ्री ओपन सोर्स इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर. ठीक है, ये कैसा सॉफ्टवेयर है? फ्री एंड ओपन सोर्स, मतलब इस सॉफ्टवेयर को इंटरनेट से आप बिल्कुल फ्री में विदाउट एनी लाइसेंस डाउनलोड कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं. ठीक है, इमेज एडिटिंग में इन्वॉल्व फोटो रिटचिंग, रिसाइजिंग, क्रॉपिंग एक्सेट्रा. GIMP कैन ऑल्सो बी यूज एज अ सिंपल पेंट प्रोग्राम. ठीक है, अब GIMP का यूज हम कई तरीके से कर सकते हैं, इमेज मैनिपुलेशन के लिए भी. ठीक है, छोटी छोटी इमेजेस की ड्राइंग्स बनाने के लिए भी. ठीक है, इसलिए द फर्स्ट वर्जन ऑफ GIMP वॉज 0.54 GIMP, दैट वॉज रिलीज इन 1996. इट वॉज रिटन बाय पीटर मैटिस एंड स्पेंसर किम्बॉल. Later, GIMP 1.0 was released in 1998 and the latest stable version is 2.8 was released in 2012. Okay, ये सारे versions के बारे में बताया गया है. Starting कहाँ से हुई थी? 1996 है GIMP की. ठीक है, और अभी latest version according to our book is GIMP 2.8 in 2012. Okay, now let's move on to the software part. Maybe our software might be getting downloaded till now. हाँ, देखिए आप देख सकते हैं कि हमारा सॉफ्टवेयर अब डाउनलोड हो चुका है. ठीक है, ये नीचे साइड दिखाई दे रहा है आपको, GIMP 2.10.20 सेटअप. आर यू एबल टू सी दिस सेटअप? यस सर. ठीक है, ये आपकी 204 MB की सेटअप फाइल वाया इंटरनेट आपके सिस्टम में डाउनलोड हो चुकी है. ठीक है, अब इस सेटअप फाइल का यूज करके मैं इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करूंगा. कैसे करेंगे? यहां पर क्लिक करेंगे और फिर ओपन पे क्लिक करेंगे. ठीक है, ये ओपन करके इसको मिनिमाइज कर देंगे. Now it will take some time to open. Just wait. Yes. As you can see, the first pop-up window has appeared on the screen. ठीक है, तो इसमें आपको second वाला option select करना है, install for me only. ठीक है,
इसके बाद लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, ओके। ये इंटरफेस है, देखिए GIMP 2.10, ये वर्जन का नाम लिखा हुआ है, इट इज द लेटेस्ट वर्जन। देन यू हैव टू जस्ट क्लिक ऑन इंस्टॉल बटन, ठीक है। देयर आर थ्री बटन्स, कस्टमाइज, इंस्टॉल एंड कैंसिल। यू हैव टू क्लिक ऑन इंस्टॉल बटन एंड द सॉफ्टवेयर विल बी स्टार्टेड इंस्टॉलिंग ऑन योर सिस्टम, ठीक है। इतना समझ में आया कैसे इंस्टॉल करते हैं, इंस्टॉल करने की प्रोसेस समझ में आई सबको? Now it will take some time for the software to be installed on your system. It is making ready the files to be used by you. All the students, are you able to see my desktop screen? You can see this installation yes, bar? Yes, sir. Installation bar? Yes, sir. Yes, sir. Okay, okay. Just wait for few minutes more. It will take some time to install on your system. Now it is getting almost completed. You have to be patient while installing the software. Yes. After installing the software, this will pop up on your screen, completing the GIMP setup wizard. And at last, you have to click on finish. Okay, now the next step is, the software is already installed on your system. You have to search for it, GIMP. As you can see, its app is available here. So I have pinned it in my टास्क बार एंड नाउ आई विल बी ओपनिंग इट, ठीक है। ये आइकन है आपका, नाउ एट द फर्स्ट टाइम दिस सॉफ्टवेयर विल टेक सम टाइम टू इंस्टॉल, ठीक है। जब आप इस सॉफ्टवेयर को पहली बार अपने स्क्रीन में स्टार्ट करोगे, ठीक है, तो थोड़ा सा टाइम लेगा ये इंस्टॉल होने के लिए। Yes, here is the software. This is the integrated development environment for GNU image manipulation program, that is GIMP. ये दिखाई दे रहा है सबको? ये आपकी स्क्रीन है GIMP की, ठीक है। ये सॉफ्टवेयर अब सिस्टम पर लोड हो चुका है, ठीक है। तो अब इस पर काम कैसे करते हैं ये हम धीरे धीरे सीखेंगे, ठीक है।
एक एक करके टॉपिक्स पढ़ते जाएंगे अपने बुक से और इस पर प्रैक्टिकल करते जाएंगे। ओके इतना समझ में आया सबको, इंस्टॉलेशन प्रोसेस समझ में आया सबको? यस सर। ओके यस सर। नाउ लेट्स मिनिमाइज इट एंड मूव ऑन टू आवर बुक अगेन। ऑन द पेज नंबर 47, यस स्टार्टिंग जीआईएमपी। ठीक है, जब जब जीआईएमपी सॉफ्टवेयर आपके सिस्टम पर इंस्टॉल हो चुका है तो उसके बाद स्टार्ट करने का तरीका क्या होता है? ठीक है, तो देखो आपके बुक में थोड़ा सा पुराना तरीका लिखा हुआ है बिकॉज इट इज द एडिशन ऑन बेस्ड ऑफ विंडोज 7। ठीक है, बट ऑलमोस्ट वी आर यूजिंग विंडोज 10 ऑन अवर सिस्टम्स। अगर आप अपने घर वाले सिस्टम पे या लैपटॉप पे विंडोज 7 यूज कर रहे हैं तो जैसा बुक का तरीका है आप वैसा ही फॉलो करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, लेकिन अगर आप विंडोज 10 यूज कर रहे हैं तो ऑलवेज यूज सर्च बार फॉर सर्चिंग एनी सॉफ्टवेयर दैट इज इंस्टॉल्ड ऑन योर सिस्टम। ठीक है, और एक बार वो मिल जाए तो उसको आप अपने डेस्कटॉप पे भी शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हो या फिर अपने टास्क बार पे पिन करके रख सकते हो। ठीक है, तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है स्टार्टिंग जीआईएमपी के लिए। वी हैव लर्न्ड पेंट सॉफ्टवेयर टू ड्रॉ पिक्चर्स। देयर आर लिमिटेशंस टू पेंट सॉफ्टवेयर। पेंट कैन बी ओनली यूज्ड टू ड्रॉ पिक्चर्स बट यू रिफाइन यू नीड अनदर सॉफ्टवेयर। ठीक है, मतलब पेंट सॉफ्टवेयर आप सबने यूज किया है। ठीक है, बट उस पर कुछ लिमिटेशंस होती हैं। एक लिमिट तक ही उसमें हम इमेजेस को ड्रॉ कर सकते हैं, या ये कहें कि एग्जैक्टली हम उसमें इमेज एडिटिंग नहीं कर सकते, हम केवल ड्रॉइंग्स कर सकते हैं। ठीक है, वी विल बी लर्निंग जीआईएमपी सॉफ्टवेयर इन दिस चैप्टर। ठीक है, स्टार्ट करने के स्टेप्स लिखे हुए हैं, गो टू स्टार्ट देन ऑल प्रोग्राम्स एंड देन क्लिक ऑन जीआईएमपी 2। ठीक है, फॉर विंडोज 7। फिर आपके जीआईएमपी सॉफ्टवेयर का ये फ्रंट स्क्रीन होम स्क्रीन जो है वो बना के दिखाया हुआ है। ठीक है, द मल्टी विंडो मोड ऑफ जीआईएमपी। इसके बाद देखो नीचे क्या लिखा है पेज नंबर 47 पे। इन दिस मोड द बेसिक अरेंजमेंट ऑफ जीआईएमपी विंडो इज डिस्प्लेड ऑन द स्क्रीन। देयर आर टू पैनल्स, वन ऑन द लेफ्ट एंड वन ऑन द राइट, एंड इमेज विंडो इज इन द मिडल। ठीक है, दो पैनल्स की बात कर रहा है, एक लेफ्ट में है एक राइट में है और बीच में हमारे इमेज विंडो है। तो ये तो आप अभी देख सकते हो। ठीक है, ये देखो ये जो इमेज आपका एनवायरनमेंट है, ठीक है, ये इसमें लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो एक पैनल है, ये राइट साइड में दूसरा पैनल है। ठीक है, लुक ऑन विथ माय कर्सर, और ये बीच में जो है ब्लैंक एरिया ये आपका इमेज एरिया, यहां पर आप इमेज को इंक्लूड करके उसकी एडिटिंग करोगे। ओके इतना समझ में आया सबको? यस सर। यस सर। ओके यस सर। लेफ्ट पैनल कंटेन्स टूल बॉक्स एंड टूल ऑप्शंस एंड द राइट पैनल हैज डॉकेबल विंडोज फॉर लेयर्स ब्रशेस ग्रेडियंट। दीज आर डॉकेबल विंडोज एंड कैन बी मूव्ड एनीवेयर ऑन द स्क्रीन। ठीक है, देखो जो लेफ्ट साइड में पैनल होता है ना वो टूल्स का पैनल होता है, मतलब इमेज को एडिटिंग करने के लिए, इमेज एडिटिंग करने के लिए जिन टूल्स की आपको नीड होगी, ठीक है, वो सब आपको कहां पर मिलेंगे? लेफ्ट पैनल में। ठीक है, और जब आप इन टूल्स को यूज करोगे, ठीक है, तो इमेज पर जो लेयर्स ऐड हो रहे हैं या जो ब्रशेस आपने सेलेक्ट किए हुए हैं, ठीक है, उन सब के जो विंडोज होंगे वो आपको कहां दिखाएंगे? राइट साइड पैनल में। ठीक है, और राइट वाले पैनल में जितने भी आपके ये विंडोज होंगे ये सब डॉकेबल होंगे। डॉकेबल का क्या मतलब होता है कि आप इनको माउस से ड्रैग करके स्क्रीन के एक एंड से दूसरे एंड तक ले जा सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट थिंग इज वी कैन चेंज टू सिंगल विंडो मोड बाय सेलेक्टिंग ऑन विंडोज एंड देन सिंगल विंडो मोड। ठीक है, इसकी आपको नीड नहीं है क्योंकि हमने जो लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड किया हुआ ये ऑटोमेटिकली सिंगल वर्जन मोड में ही है। ठीक है, तो ये आपको करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट, इन सिंगल विंडो मोड द लेफ्ट एंड राइट पैनल्स आर फिक्स्ड एंड वी कैन नॉट मूव देम बट वी कैन इंक्रीज और डिक्रीज देयर विड्थ। द इमेज विंडो ऑक्यूपाइज ऑल द स्पेस बिटवीन लेफ्ट एंड राइट पैनल्स। ठीक है, तो यही तो हम देख पा रहे हैं अपने स्क्रीन पर। ठीक है, कि जो इमेज विंडो है और जो लेफ्ट पैनल है और राइट पैनल है वो सब फिक्स्ड है। ठीक है, हम इनको मूव नहीं कर सकते बट इनकी विड्थ की साइज को कम या ज्यादा कर सकते हैं। एज यू कैन सी आई एम इंक्रीजिंग द विड्थ ऑफ लेफ्ट पैनल। ये देखो इमेज लेफ्ट पैनल की विड्थ बढ़ रही है, दिख रहा है सबको? यस
यस सर ओके ठीक है। अगर आपको टूल्स की ज़्यादा ज़रूरत है ठीक है, या आपको इतने कम एरिया में टूल्स नहीं दिखा रहे हैं दिखाई दे रहे हैं, तो आप इसकी विड्थ को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो। एंड सेम फॉर राइट साइड पैनल, इसकी भी विड्थ को आप इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो लाइक दिस ओके। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक। नाउ ऑन द पेज नंबर 48 ठीक है, 48 पेज नंबर पर आपको लेफ्ट साइड वाले पैनल का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, मतलब लेबलिंग का यूज करके ये आपके टूल बॉक्स के सारे टूल्स को एक्सप्लेन कर रहा है ठीक है। ना केवल टूल्स को बल्कि आपकी जो इसमें ऊपर वाले पिक्चर देखो, इसमें आपका जो विंडो मोड है सिंगल विंडो मोड ऑफ GIMP उसके वेरियस सेक्शंस को एक्सप्लेन कर रहा है ठीक है। सबसे ऊपर क्या है, टाइटल बार है, फिर लेफ्ट साइड में टूल बॉक्स है, फिर टूल ऑप्शंस है, राइट साइड में मेनू बार है, डॉकेबल पैनल्स है और इमेज विंडो है ठीक है। तो एक एक करके आप इनको पढ़ के आप समझ सकते हो कि जो हमारी GIMP की स्क्रीन पे है ठीक है, उसमें कौन कौन से टूल्स, कौन कौन से टूल ऑप्शंस हैं और उनका वर्किंग एरिया क्या है ठीक है। नाउ ऑन द डाउन साइड में आपको टूल्स के बारे में बताया हुआ है, जो मेजर टूल्स हैं। अपर पोर्शन हैज द टूल्स फॉर सेलेक्टिंग द क्रिएटिंग एंड द इमेजेस, फोरग्राउंड कलर के लिए टूल, बैकग्राउंड कलर के लिए टूल ठीक है। तो ये सब आप कैसे सीखोगे, जब आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लोगे उसके बाद इन सारे टूल्स का यूज करना आपको सीखना पड़ेगा ठीक है। जस्ट अ सेकंड, ये मैं आपको दिखाता हूं। ये देखिए, आप जिस टूल पे भी कर्सर ले जाएंगे ना, आपका डिस्क्रिप्शन उसको दिखाई देगा। सॉरी हाँ ठीक है। तो देखो, जैसे ये मैं इस टूल पे ले गया, रेक्टेंगल सेलेक्ट टूल, देन फ्री सेलेक्ट टूल, देन फजी सेलेक्ट टूल, क्रॉप टूल ठीक है, ट्रांसफॉर्म टूल, रैप ट्रांसफॉर्म टूल, बकेट फिल टूल, जूम टूल, कलर पिक टूल, टेक्स्ट टूल, बैच टूल, स्मज टूल, क्लोन टूल, इरेजर टूल एंड एट लास्ट पेंट ब्रश टूल ठीक है। तो ये सारे टूल्स के बारे में हमको एक एक करके इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ना है ठीक है। तो द टाइम इज वेरी लेस नाउ, ओनली 2 to 3 minutes आर लेफ्ट। सो आई वुड लाइक टू आस्क, हाउ मेनी ऑफ यू have a desktop or laptop on your home, at your home? Just sir, to clarify, I also. Sir, I have laptop. Yes, sir. Sir, I have a computer, desktop. Sir, I didn't make laptop. Okay, so all those students who have okay. All those students who have desktop or laptop on at your home, you have to go to the internet and download the GIMP software as I have instructed you earlier. ठीक है, ये आपका first homework हो गया। एक बार जब software install हो जाए तो next thing आपको क्या करना है, इस software को install करने के बाद इसको open करके इन सारे tools के बारे में देखना है ठीक है। ये सारे tools पे cursor ले जाके use करके देखना है, इस पर experiment जैसा करना है ठीक है, ताकि आपको समझ में आए कि ये सारे tools का use कैसे करना है ठीक है। next class में एक एक करके मैं सारे tools का explanation आपको बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि इस पर इमेज कैसे इंक्लूड किया जाता है। अभी तो यहाँ पर ब्लैंक एरिया है, कोई इमेज दिखाई नहीं दे रही है ठीक है। तो इमेज कैसे इंक्लूड किया जाता है ये मैं आपको अभी बता देता हूँ ठीक है। व्हाट यू हैव टू डू इज, यू हैव टू सिंपली गो ऑन टू द फाइल एंड देन क्लिक सेलेक्ट द ऑप्शन ओपन ठीक है। ओपन क्लिक करने के बाद ये छोटा सा विंडो ओपन होगा और इसके बाद आपको अपने कंप्यूटर में से सेलेक्ट करना होगा कि किस पिक्चर पर आप एडिटिंग करना चाहते हो। आपके कंप्यूटर में कहीं ना कहीं कोई ना कोई पिक्चर होगी, तो पिक्चर सेलेक्ट करना है। सपोज आई हैव सेलेक्टेड द पिक्चर्स ऑप्शन एंड सेव पिक्चर्स। हाँ, यहाँ पे मेरे को दो पिक्चर दिखाई दे रही है ठीक है, तो मैं इसमें एक पिक्चर सेलेक्ट करके ओपन कर लेता हूँ ठीक है। ये देखो, ये इमेज आ गई सबके सामने, ये इमेज दिखाई दे रही है सबको। यस सर ठीक है। नाउ दिस इमेज इज इंक्लूडेड इन अवर वर्किंग एरिया ठीक है, वर्किंग फ्रेम में अब ये इंक्लूड हो चुका है। अब हम अपने टूल्स का यूज करके इस इमेज में एडिटिंग कर सकते हैं ठीक है। तो इतना प्रैक्टिकल वर्क आपको अपने सिस्टम पर करना है बिफोर नेक्स्ट क्लास। कर लोगे इतना सब लोग? यस सर। ओके, एंड आल्सो यू हैव टू कंप्लीट योर नोट्स ठीक है इस चैप्टर की। जस्ट अ सेकेंड, लेट्स गो टू द बुक। इस चैप्टर की हेडिंग डालने के बाद ठीक है, हेडिंग क्या डालोगे, चैप्टर नंबर 4 इंट्रोडक्शन टू GIMP ठीक है। ये हेडिंग डालने के बाद आपको क्या लिखना है,
मैं बता रहा हूँ, यहाँ से लिखना है इंट्रोडक्शन टू जीआईएमपी, है ना, यहाँ पे ये फर्स्ट पैराग्राफ लिखना है। जीआईएमपी दैट इज इमेज मैनिपुलेशन प्रोग्राम इज अ ओपन सोर्स इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर। इमेज एडिटिंग में इन्वॉल्व फोटो रिटचिंग, रिसाइजिंग, क्रॉपिंग एंड इट ऑल्सो कैन बी यूज फॉर सिंपल पेंट प्रोग्राम। ठीक है, ये वाला पैराग्राफ लिखना है और उसके बाद आपको ये दोनों पिक्चर्स बनानी है। पेज नंबर 48 पे दो पिक्चर आपको दिखाई दे रही है, एक टूल बॉक्स वाली और एक ऊपर वाली। ठीक है, आपको अगर बुक से ठीक लग रहा है तो आप बुक से बना सकते हो, या फिर अगर आपको बुक में क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है तो आप अपने सिस्टम में सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेना और फिर वहां से ड्राइंग बना सकते हो। ठीक है, फुल पेज पर लैंडस्केप मोड पर आपको ड्राइंग बनानी है। एनी डाउट्स सर? जो यहाँ पे लिखा है उसको भी हम लोग लिखेंगे? नहीं नहीं लिखना कुछ नहीं है, लिखने के लिए जो मैंने बोला है सिर्फ वही लिखना है। ठीक है, पेज नंबर 46 पे इंट्रोडक्शन टू जीआईएमपी हेडिंग लिखी हुई है, उसके नीचे जो पैराग्राफ लिखा है वो नोट डाउन करना है कॉपी में और उसके बाद ये दोनों पिक्चर्स ड्रॉ करनी है। समझ गए सब लोग? नहीं नहीं इसको मत बनाना। ठीक है, क्योंकि अगर आप अपनी कॉपी में पिक्चर भी बनाओगे और ये लेबलिंग भी करोगे तो बहुत छोटा हो जाएगा, बहुत मिक्सअप हो जाएगा। टूल्स को हम अलग से लिखेंगे और अलग से ड्रॉ करके फिर आगे पढ़ेंगे। ठीक है, अभी आपको केवल ये दोनों पिक्चर्स ड्रॉ करनी है। समझ गए सब लोग? यस सर। ठीक है, ये देखो नेक्स्ट पेज पे पेज नंबर 49 पे टूल्स अलग से हैं। ठीक है, तो इसको जब हम आगे डिस्कस करेंगे तब इसकी पिक्चर बनाएंगे और फिर इसके वर्किंग एरिया को देखेंगे। ठीक है, नाउ इज एनी नाउ डू यू हैव एनी डाउट? जो भी मैंने पढ़ाया है अगर किसी को कोई डाउट है, किसी भी टॉपिक पे कोई चीज नहीं समझ में आई है सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन से रिलेटेड या जो मैंने टॉपिक्स पढ़ाए से रिलेटेड, यू कैन आस्क। वी हैव स्टिल 2 to 3 minutes। You can ask. Anyone having any doubts? Yes. Sir, ये जो फोटो लाए हैं आपको कहाँ से लाए हैं? बेटा ये फोटो तो मैंने नेट से डाउनलोड की हुई थी। ठीक है, आप नेट से कोई भी इमेज डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, ये तो नो सर, आप इसमें सर यहाँ पे यहाँ पर क्या जीआईएमपी? ओके ओके फिर से बता देता हूँ एक बार। ठीक है, जीआईएमपी सॉफ्टवेयर ओपन करने के बाद फाइल पर जाना। ठीक है, या मैं एक और आसान तरीका बताता हूँ। ठीक है, आप इसको ना ऐसे थोड़ा सा छोटा विंडो कर लेना। ठीक है, इस तरह से जब कर लोगे ना, एक मिनट मैं पहले इस इमेज को हटा देता हूँ। ये मैंने हटा दिया, अब देखो ब्लैंक है ना। अब इसको छोटा कर लिया विंडो को। अब इसके बाद सबसे पहले अपनी सिस्टम पे आप ढूंढ लो कि इमेज कहाँ पे है। ठीक है, मान लो मेरे सिस्टम पे जो इमेज है वो पिक्चर्स में है, तो ये देखो पिक्चर्स मैंने खोला और इसको भी देखो छोटा करके आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, कि कैसे मैं इंक्लूड कर रहा हूँ पिक्चर। और इस फोल्डर के अंदर मेरे पास दो पिक्चर है। ठीक है, एक ये स्माइली वाली है और ये देखो एक वाटर लिली वाली है। ठीक है, तो सबसे पहले आप ये फोल्डर ओपन कर लो जहाँ पर ये इमेज है और उसके बाद क्या करो, जस्ट फोटो को पकड़ के ड्रैग करो और इस GNU इमेज मैनिपुलेशन प्रोग्राम वाला जो विंडो है ना इस पर ड्रैग कर दो। ठीक है, समझ में आ रहा है मेरे को? मतलब ये जो इमेज है इसको पकड़ के क्या करना है, ऐसे ले जाके ड्रैग करना है और ये सॉफ्टवेयर पे ले जाके छोड़ देना। ये देखो बस छोड़ा और ये देखो आ गया इसके अंदर। ये तरीका आसान है? यस सर। ठीक है, आपके सिस्टम पर जहां पर भी पिक्चर सेव है, ठीक है, बस वहां पे जाना है, उसको खोलना है और वहां से पकड़ के उसको ड्रैग करते हुए कहां ले जाना है, अपने सॉफ्टवेयर पे। ठीक है, सॉफ्टवेयर पे ले जाके जैसे ही वर्किंग एरिया में आप उसको छोड़ दोगे इमेज एरिया में, तो वो इमेज ऑटोमेटिक आपके प्रोग्राम में इंक्लूड हो जाएगा। इसके बाद आप इसको मैक्सिमाइज कर लो और उसके बाद एडिटिंग कर सकते हो इजीली। यस सर, आपने बस जितना बताया उतना, हाँ, सर हाँ, आपने जितना बताया नोट्स लिखने को लिखना है। हाँ हाँ सिर्फ उतना ही लिखना है, इसके आगे का फिर आगे बताएंगे। यस सर, थैंक यू सर। ओके, थैंक यू फॉर जॉइनिंग द सेशन स्टूडेंट्स, थैंक यू टू ऑल। थैंक यू सर। थैंक यू सर। हैव अ नाइस डे।